आज जब मैं रोड से जा रहा था तो मुझे मिला मोटर का ऊपर वाला हिस्सा। जब मैं और साइड में ढूंढना स्टार्ट कर दिया तो मुझे मिला मोटर का कॉइल। और भी मैं साइड पे ढूंढना स्टार्ट कर दिया तो मुझे मिला मोटर का तीनों चीज़। मस्त जोक मारा रे। सो गाइस, मैं इसे घर लेके आया। चलिए इसे असेंबल करते हैं। चलो असेंबल हो गया। चलिए इसे टेस्टिंग करते हैं। सो गाइस, ये एकदम अच्छे से चलने लगा। सो गाइस, इसमें बहुत जंग लग चुका है, इसलिए मैं इस तरह का एक मशीन का इस्तेमाल करूंगा। इसका मेकिंग वीडियो देख लेंगे नीचे। सो गाइस, ये एकदम से चमकने लगा, देखिए।